अगर आपको ऐसे कभी भी कोई जानवर कांटे में घुसा हुआ दिखे तो समझ जाना कि ये इस चिड़िया का काम है। इस अनोखी चिड़िया का नाम है श्राइक, जिसे लोग कसाई चिड़िया के नाम से भी जानते हैं। ये चिड़िया अक्सर अपने शिकार को कांटों में या कांटेदार तार में घुसा देती है। लेकिन क्यों? दरअसल जब ये कसाई चिद्धिया अपने शिकार को मार देती है तो उसे ऐसे सूली पर लटका कर चली जाती है, फिर कई दिनों के बाद आकर उस जानवर को खाती है ताकि कोई जीव जहरीला हो तो इतने दिनों में उसका जहर नष्ट हो जाए। अगर आपको नॉलेज में इंटरेस्ट है तो हमें फॉलो करें।